यदि देखना चाहते हैं रंग अपने बच्चों में शिक्षा रूपी फूल का, तो देना होगा शिक्षा उन्हें रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल का। जी हाँ, रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल, चमरू चक नियर पेट्रोल पंप, फतेहपुर, गया जी। नए सेशन के लिए एडमिशन चालू है। पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। सीबीएसई पैटर्न पर आधारित प्री नर्सरी टू क्लास 8 के लिए रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल में एडमिशन शुरू है। जी हाँ, आपके क्षेत्र का सबसे विश्वसनीय इंग्लिश मीडियम स्कूल रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल में नर्सरी से वर्ग 8वीं तक के लिए नए सेशन का एडमिशन चालू है। तो शीघ्र आएं और नामांकन करवाएं। हमारा पता है रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल, चमरू चक नियर पेट्रोल पंप, फतेहपुर, गया जी। ना हारूंगा हौसला चाहे कुछ भी हो जाए, ये मैंने किसी और से नहीं खुद से वादा किया है। हर बच्चों का है सपना रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल में ही पढ़ाई हो अपना। कंप्यूटर एजुकेशन और स्मार्ट क्लास की उत्तम फैसिलिटी के साथ आपके क्षेत्र में शिक्षा की अलख जगाने वाला सबसे विश्वसनीय शिक्षण संस्थान रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल। हमारे यहाँ इंग्लिश मीडियम में प्री नर्सरी टू क्लास 8 तक की पढ़ाई अनुभवी एवं योग्य शिक्षकों के द्वारा करवाई जाती है। प्रिय अभिभावकों, उज्जवल भविष्य, शानदार करियर का संकल्प, आपके बच्चों के लिए रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल ही है सबसे उत्तम विकल्प। नए सेशन के लिए एडमिशन चालू है। आपके बच्चों के भविष्य को उज्जवल करने के लिए, उसके करियर को शानदार बनाने के लिए सबसे कम फीस में बेहतरीन शिक्षा प्रदान करने के लिए संकल्पित शिक्षण संस्थान रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल लेकर आया है बेहतरीन शिक्षा, संस्कार और उज्जवल भविष्य की गारंटी। जिस प्रकार माली छोटे छोटे पौधों को सींचकर उसे देखभाल करके बड़ा करता है, उसी प्रकार हम आपके बच्चों को शिक्षा और संस्कार देकर काबिल बनाते हैं। तो आज ही आएं रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल और अपने बच्चों का नामांकन करवाएं। नवीन सत्र हेतु प्रवेश प्रारंभ है। यहाँ पर डे बोर्डिंग कोचिंग की सुविधा भी उपलब्ध है। हमें लिखना है, पढ़ना है, आगे ही बढ़ना है, खाते हैं हम ये कसम। रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल, a way of bright future, best education and modern facilities. Your child's education is our responsibility. Admission going on. Nursery to class 8 for new session. Principal पीयूष कुमार, डायरेक्टर मनीष कुमार। हमारा पता है रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल, चमरू चक नियर पेट्रोल पंप, फतेहपुर, गया जी। विशेष जानकारी के लिए आप मोबाइल नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 9279465469। हमारा दूसरा मोबाइल नंबर है 7079300873। इम्तिहानों की दुनिया में भी खुशियों की सौगात है। सफलता की राह के लिए रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल आपके साथ है, क्योंकि यहाँ पर
अनुभवी एवं योग्य शिक्षकों के द्वारा नर्सरी से 8वीं तक के सभी बच्चों को अंग्रेजी मीडियम में पढ़ाया जाता है। हमारे यहाँ बच्चों की इंग्लिश स्पीकिंग पर विशेष ध्यान दिया जाता है। यहाँ पर शैक्षिक वातावरण में विद्यार्थियों का संपूर्ण विकास किया जाता है। हमारे यहाँ समय-समय पर प्रतियोगी परीक्षाएं का आयोजन किया जाता है। यहाँ पर प्रत्येक माह में अभिभावक एवं शिक्षक की गोष्ठी होती है। हमारे यहाँ स्कूल के बाद कमजोर विद्यार्थियों के लिए डे बोर्डिंग कोचिंग की सुविधा भी उपलब्ध है। यहाँ पर पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए अतिरिक्त क्लासेज की सुविधा उपलब्ध है। हमारे यहाँ बेबी क्लासेज में छोटे बच्चों की देखभाल के लिए दाई की भी व्यवस्था है। यहाँ पर बच्चों के आने जाने के लिए सभी मार्गों पर वाहन की समुचित व्यवस्था है। हमारे यहाँ बच्चों के खेल कूद के लिए भी उत्तम व्यवस्था है। यहाँ पर सभी बच्चे सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में रहते हैं। आधुनिक संसाधनों से युक्त हमारे यहाँ स्मार्ट क्लास और कंप्यूटर क्लासेज की सुविधा भी उपलब्ध है। तो सोच क्या रहे हैं? आज ही आए रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल और अपने बच्चों का नामांकन करवाएं। नए सेशन के लिए एडमिशन शुरू है। हमारा पता है रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल, चमरूचक नियर पेट्रोल पंप, फतेहपुर, गया जी। पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। प्रिय अभिभावकों, क्या आप अपने बच्चों के सुनहरे भविष्य के लिए, उसके शानदार करियर के लिए एक अच्छे स्कूल की तलाश में हैं, जहां पर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के साथ-साथ आपके बच्चों को व्यवहार और संस्कार भी सिखाया जाए? तो आज ही चले आइए रेजिडेंशियल पब्लिक स्कूल, चमरूचक नियर पेट्रोल पंप, फतेहपुर, गया जी, और बिना किसी संकोच के अपने बच्चों का नामांकन करवाइए, क्योंकि रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के साथ-साथ अनुशासन भी सिखाया जाता है। आपके बच्चों के भविष्य को उज्जवल करना, उसके करियर को शानदार बनाना हमारी जिम्मेदारी है। सीबीएसई बोर्ड के पैटर्न पर आधारित आपके क्षेत्र का सबसे विश्वसनीय इंग्लिश मीडियम स्कूल रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल। अब अंग्रेजी बोलना और लिखना सीखें सबसे कम फीस में। यहाँ पर स्कूल के प्रत्येक बच्चों को, जी हाँ, ध्यान दीजिए, हमारे यहाँ स्कूल के प्रत्येक बच्चों को अंग्रेजी बोलना सिखाया जाता है और बच्चे अंग्रेजी में बात करें, इसके लिए एक्स्ट्रा क्लास भी चलाया जाता है। सीबीएसई बोर्ड के पैटर्न पर आधारित नर्सरी से कक्षा 8वीं तक के लिए रेजिडेंशियल एमपी पब्लिक स्कूल में नामांकन शुरू है। तो शीघ्र आएं और नामांकन करवाएं। शिक्षा मेरा अधिकार है।